أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. I welcome you all in the online version of electronic circuit design. Hopefully you are fine and having good health. Before starting today's session, if you have any kind of question or query, please feel free to discuss and ask. I will answer your question and resolve your queries. And if you have no kind of question or query, then I continue my today's session, which is on oscillators and LC feedback circuit, which we already discussed some of the sections. For today, I am start this session again, but summarize and going to from these topics. And we have to start today's topic with oscillators and LC feedback circuits. Although the RC feedback oscillator that we already discussed in our previous lectures, particularly the Wien bridge and Jordan, suitable for frequencies. Up to about 1 MHz, LC feedback elements are normally used in oscillators that require higher frequencies of oscillation. Frequencies of oscillation also because of the frequency limitation, lower unity gain frequency of most op-amp discrete transistor BJT or FET are often used as the gain element in LC oscillators. This section introduces several types of resonant LC feedback oscillators, Colpert, Clapp, Marty, Armstrong, and Kistler control oscillators. Kistler control oscillator also a very common oscillator in most of our circuitry. So in Colpert oscillator, there is feedback circuit in LC combination and the amplification of BJT fulfilled by this section. We already discussed in detail these kind of circuits, so I am going through in quick way by the book. Further, these are the overall simplified circuit, and the next topic is the Clapp oscillator, and it is also even a simplified version of previous oscillator, in which the amplifier is same and the feedback circuit is, you can see in this aspect. Now coming towards the Hartley oscillator. Hartley oscillator is looks like in this form, you can see amplifier circuit, capacitor connect as a feedback in this combination with the LC technique. Now moving towards the Armstrong oscillator. The Armstrong oscillator is connected with the feedback circuit with the coupling transformer. And last, the crystal oscillator, which is we have to discuss the thing. The most suitable, the most stable and accurate type of feedback oscillator uses a piezoelectric crystal, the feedback loop, to control the frequency. Piezoelectric effect, what is that? The quartz is one type of crystalline substance found in nature that exhibits a property called the piezoelectric effect. When a changing mechanical stress is applied across a crystal to cause it to vibrate, a voltage develops at a frequency of mechanical vibration. Conversely, when an AC voltage is applied across the crystal, it vibrates at the frequency of the applied voltage. The greatest vibration occurs at the crystal's neutral resonant frequency, which is determined by the physical dimensions and by the way the crystal is cut. Crystals used in electronic
applications typically consist of a quartz wafer mounted between two electrodes and enclosed in a protective can. Can means its housing. That is shown in upcoming figure A and B. Schematic symbol of the crystal shown in figure C. And the equivalent RC circuit for the crystal appears in figure upcoming 16-25 part D. As you can see, the crystal's equivalent circuit in series parallel RLC, the equivalent circuit, and can operate in either series resonance or parallel resonance. At the series resonant frequency, the inductive reactance is cancelled because of RLC effect by the reactance of SC. The remaining series resistor RS determines the impedance of the crystal. Parallel resonance occurs when the inductive reactance and reactance of parallel capacitance CP are equal. The parallel resonant frequency is equally is usually at least 1 kHz higher. Now it's a can of packet in which your crystal oscillator placed. This vapor is a piezoelectric transducer which can vibrate and produce electricity and oscillation in the form of oscillations, and these are typically state and stage wise category of crystal oscillator. In part A, typical package crystal you can see in can form, which is a cover of crystal oscillator. In part B, you can see the basic construction without case. It is the inside structure in which in between plate quartz wafer is placed. And this is the symbolic representation of the crystal oscillator. In part D, electrical equivalent circuit in which the R, L and C placed in series with a parallel combination of C. This particular capacitor is connect to remove the inductive reactance effect from the RLC circuit. Particularly, we use this another capacitor in parallel combination with this combination of RLC. So this is the equivalent electrical circuit which we already discussed in these paragraph. Up till now, example of, yes, please ask. सर बुरा नहीं मानिएगा, ये आप अगर इसका मुझे थोड़ा सा और बता दें कि ये हम कहाँ यूज कर सकते हैं, और दूसरा ये कि ये जो लास्ट सर्किट है इलेक्ट्रिकल इक्विवेलेंट सर्किट, जी जी सर, ये इन दोनों में एक जगह पे हमारी रेजिस्टेंस, एक जगह पे हमारी दो कैपेसिटर लगे हुए और एक जगह पे हमारे रिएक्टेंस लगा हुआ है और रेजिस्टर लगा हुआ है, जी जी लोड लगा हुआ है रेजिस्टर. तो सर काइंडली जरा इसके बारे में थोड़ा सा बताइएगा कि हम इससे क्या सीरीज वाइज हम सीरीज रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी ले सकते हैं क्या सीरीज में, या सीरीज में हम थोड़ा सा इसके बारे में गाइड करें. जी, चार पांच सवाल हो हैं. पहले तो ये कि सवाल का कोई बुरा नहीं मानता है, मैं तो नहीं मांगता हूँ वैसे. और अगली बात ये कि इसका यूजेज हमने स्टार्टिंग में डिस्कस कर लिया था, यहाँ पे भी डिस्कस किया है, और यहाँ पे भी डिस्कस किया था हमने ये लास्ट क्रिस्टल कंट्रोल ऑस्किलेशन पर्टिकुलरली हम इसे क्यों इस्तेमाल करते हैं, एक सवाल ये भी था इसमें. और इक्विवेलेंट सर्किट तो मैंने बता दिया था, तो आपके काफ़ी सवाल हैं, तो हम वन बाय वन देखते हैं उसे. तो जनाब, इसमें बात ये थी कि क्रिस्टल ऑस्किलेटर इसलिए हम इस्तेमाल करते हैं क्योंकि इसकी जो ऑस्किलेशन होती है, ऑस्किलेशन से मुराद एक कंटिन्यूस सिग्नल जिसका एम्पलीट्यूड और फ्रिक्वेंसी बिल्कुल सस्टेनेबल हो, स्टेबल हो, तब्दील ना हो, वो सिग्नल हमें क्रिस्टल कंट्रोल ऑस्किलेटर से बिल्कुल सही मिल सकता है. इस वजह से हम पीजोइलेक्ट्रिक क्रिस्टल बेस ऑस्किलेटर को इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि इसमें जो फीडबैक एक लूप लगा होता है जो कि कंट्रोल करता है फ्रिक्वेंसी को, और एक कॉन्स्टेंट सिग्नल इसमें मिल जाता है. बाकी कन्वेंशनल तरीके के जो वो सिस्टम होते हैं आपके आर सी वाले या आर एल वाले, उनके अंदर
सस्टेनेबल स्टेबल लेवल का सिग्नल हासिल नहीं हो पाता। जी कुछ कह रहे हैं बीच में? तो मैं कंटिन्यू करता हूँ फर्दर। तो फर्दर और क्या सवाल था आपका? कि हाँ, ये लगाने का मकसद मैंने बताया कि ये सीरीज रेजिस्टेंस है और ये जो आपके इंडक्टिव इफेक्ट के नतीजे में प्रोड्यूस होने वाली इंडक्टिव रिएक्टेंस है उसको फुलफिल करने के लिए, खत्म करने के लिए, उसके इफेक्ट कम करने के लिए हम ये कैपेसिटर लगाते हैं ताकि रेजोनेंस मेंटेन रह सके। रेजोनेंस का मतलब ये होता है कैपेसिटर की वजह से कैपेसिटर रिएक्टेंस होती है और इंडक्टर की वजह से इंडक्टिव रिएक्टेंस होती है। तो इंडक्टिव रिएक्टेंस का जो इफेक्ट होता है वो सीरीज वाइज जब लगा हुआ होता है तो वो ओवरकम नहीं हो पा रहा होता। पैरेलल के अंदर एक और कैपेसिटर लगाने के नतीजे में हम इंडक्टिव रिएक्टेंस के इफेक्ट को कैपेसिटिव रिएक्टेंस से फुलफिल करते हैं और जब ये दोनों एक दूसरे को बैलेंस कर पाते हैं इस इफेक्ट को, तो इसे हम कहते हैं रेजोनेंस फ्रिक्वेंसी, रेजोनेंस पॉइंट। तो इसलिए इसको पैरेलल में लगाते हैं या लगाया है। तो होपफुली आपके सारे सवालों का जवाब मैंने दे दिया। बहरहाल इसके अलावा भी मजीद आपका किसी और का सवाल हो तो पूछ लीजिए। सर इसको थोड़ा सा क्लियर करते हैं, बेसिक कंस्ट्रक्शन विदाउट केस को, जो इसमें क्वार्ट्ज वेफर है, इसको थोड़ा सा जी क्लियर करते जी हैं। जी मैं बता देता हूँ उसका। ये बहुत सारे हमारे डिवाइसेस पे लगा होता है। अच्छा, कहाँ इस्तेमाल होता है, एक सवाल ये भी था, मैं बताना भूल गया आपके सवाल का जवाब। हमारे कैलकुलेटर्स में ये लगा हुआ होता है, हमारी जो वॉचेस होती हैं उनके बैकएंड पे ये लगा हुआ होता है, क्योंकि उसमें क्रिस्टल रिक्वायर्ड होता है, ऑसिलेशन रिक्वायर्ड होती है आपके फ्लिप फ्लॉप सर्किट्स को। जो फ्लिप फ्लॉप मेमोरी एलिमेंट्स होते हैं जो हमारे बहुत सारे सर्किट्स में लगते हैं, उनको एक फ्लिप फ्लॉप की कैटेगरी होती है। जैसे टॉगल फ्लिप फ्लॉप है, डी फ्लिप फ्लॉप है, जे के फ्लिप फ्लॉप है, आर एस फ्लिप फ्लॉप है। जे के इनमें बहुत मशहूर है, तो लास्ट में पढ़ाया जाता है वो डीएलडी में। तो जे के फ्लिप फ्लॉप की खासियत ये होती है कि इसको चलने के लिए लाजमी लाजमी एक क्लॉक फ्रिक्वेंसी रिक्वायर्ड होती है, क्लॉक सिग्नल रिक्वायर्ड होता है। तो वो हमेशा आप देखेंगे अमूमन कैलकुलेटर्स में, घड़ियों में, ये चीज आपको नजर आएगी बच्चों के खिलौनों में, ठीक है? क्योंकि वो तमाम तर चीजें जो मेमोरी एलिमेंट रखती हैं, जैसे घड़ी हो गई हमारी, या जिस तरह मस्जिद में घड़ियां लगी होती हैं उनमें ये चीजें लगी हुई होती हैं। और इसके अलावा जो हमारे साउंड के लिए भी लगते हैं, वाइब्रेशन के लिए लगते हैं, फेज इलेक्ट्रिक ट्रांसड्यूसर, क्योंकि ये प्रेशर के नतीजे सर में इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करते हैं। जी सर अगर मैं गलत नहीं हूं तो ये एक बिल्कुल रैपर की टाइप की होती है, ब्लैक कलर में। नहीं, ये वो नहीं है, वो नहीं है, ये वो एक सब्सट्रेट बेस्ड आईसी चिप कहलाती है जिसके अंदर सारे वो निकल रहे होते हैं वायर सर्किटरी। ये वो नहीं है, ये समथिंग एल्स है। तो मैं बता रहा था, सही ये सही एक प्लेट होती है सिल्वर कलर की, उसके ऊपर ऊपर से ना ब्लू या ब्लैक या एक अलग से एक लेयर लगी हुई होती है जो इसका पीजो इलेक्ट्रिक की लेयर कहलाती है, ठीक है? सही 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 सर उस सब्सट्रेट के ऊपर होते हैं और उससे ऊपर वाली लेयर से सोल्ड करके ये एक तार निकाला जाता है और नीचे वाली स्टील जी की जी प्लेट से सोल्ड करके एक वायर निकाला जाता है और उससे सब्सट्रेट वाइज क्वार्ट्ज वेफर पीजो इलेक्ट्रिक ट्रांसड्यूसर बेस एक ये क्रिस्टल ऑसिलेटर डेवलप किया जाता है। लेकिन अगर हम इसको इलेक्ट्रिकल वे में रिप्रेजेंट करें तो इसका इंडक्टिव कैपेसिटिव, क्योंकि इसकी सब्सट्रेट है तो रेजिस्टेंस भी होगी, तो उन सब के इक्वेलेंसी के तौर पे एक इलेक्ट्रिकल सर्किट रिप्रेजेंट किया है और उसको ओवरकम करने के लिए हमने एक कैपेसिटर लगाया है जो कि इसके इंडक्टिव इफेक्ट को नल इनवाइट करेगा। तो और इसके अलावा कोई सवाल आपका या किसी और का है तो पूछ लीजिए। नहीं सर, थैंक यू। सो वी फर्दर कंटिन्यू द सेशन। लास्ट हमने डिस्कस किए कि ये सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन, ये सारे जो डी तक पार्ट बातें थी वो यहाँ पे की गई थी, जैसे ए बी सी डी वो सारी यहाँ पर हमने डिस्कस की हैं। ओके, देन द सीरीज रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी, अ ग्रेट एडवांटेज ऑफ द क्रिस्टल इज दैट इट एग्जिबिट्स अ वेरी हाई क्यू दैट क्यू एस विद वैल्यूज ऑफ सेवरल थाउजेंड आर टिपिकल। An oscillator that uses a crystal as a series resonant tank circuit. Tank circuit से मुराद जो LC circuits हमारे होते हैं उन्हें tank circuit कहा जाता है और उन्हें tuned circuit भी कहा जाता है। Figure upcoming, the impedance of the crystal is minimum at the series resonant frequency, thus providing maximum feedback. The crystal tuning capacitor, CC, is used to fine its tuning. The oscillator frequency by pulling the resonant frequency of the crystal slightly up or down. तो जो क्रिस्टल ऑस्किलेशन होती है उसको स्लाइटली अप डाउन करने के लिए हम
इसे इस तरह कनेक्ट करते हैं, और जो ए और बी हमें हमें बताया गया है इस तरीके से, ये चीज यहाँ पे मेंशन भी की जा चुकी है। तो सीरीज रेजोनेंस फुलफिल करने के लिए हम ये कैपेसिटेंस को लगाते हैं ताकि सीरीज जो रेजोनेंस प्रोड्यूस हो वो इसके जरिए से फुलफिल हो जाए, ओवरकम हो जाए। साथ ही साथ इसकी इक्वेलेंसी या इसको ओपन फॉर्म में लिखने का एक और तरीका समझ रहे हैं, या फिर इसके पैरल में हमने इक्वेलेंसी क्रिएट करने के लिए एक दो कैपेसिटर मजीद लगा दिए हैं, ताकि ये आप बताएंगे इसका मॉडिफाइड कॉलपिट कॉन्फ़िगरेशन। कॉलपिट कॉन्फ़िगरेशन हमने इससे पहले डिस्कस की, इससे हार्डली था, वेन ब्रिज था और क्लैम्प था, इस तरह कॉलपिट ऑसिलेटर हमने डिस्कस किया था। उसके अंदर जो फीडबैक होता है वो इस तरीके से कनेक्ट होता है। तो हमने क्रिस्टल ऑसिलेटर को बीजेटी एम्पलीफिकेशन की टेक्निक में फुलफिल करके कॉलपिट की एडजस्टमेंट के मुताबिक इसे सेट किया है। ये कॉलपिट का फीडबैक कहलाता है सर्किट। इसको डिटेल में हम अपने लेक्चर 38-37 में डिस्कस कर चुके हैं, इसलिए ये इवन रिवीजन ही चल रहा है, टाइम काफ़ी लग गया है इसमें, मुझे इसको एंड करना है और आगे कंटिन्यू करना है। तो फर्दर मोर द क्रिस्टल एक्ट एज अ पैरेलल रेजोनेंट टैंक सर्किट। द इम्पीडेंस ऑफ द क्रिस्टल इज मैक्सिमम एट पैरेलल रेजोनेंस, दस डेवलपिंग द मैक्सिमम वोल्टेज अक्रॉस द कैपेसिटर्स। द वोल्टेज अक्रॉस C1 इज फीडबैक, फीडबैक में डबल ही नहीं है, टू द इनपुट। सो ये एक मॉडिफाइड फॉर्म है आपके क्रिस्टल ऑसिलेटर सर्किट की, जिसके अंदर हमने पैरेलल वे में इस तरीके से कनेक्ट किया है कॉलपिट कॉन्फ़िगरेशन के अंदर सर्किट को। नाउ मूविंग टुवर्ड्स आज का हमारा टॉपिक है, दैट इज रिलैक्सेशन ऑसिलेटर, व्हिच वी हैव टू डिस्कस एंड कंटिन्यू बाय द सिनेरियोस। अप टिल नाउ इफ एनीवन हैव एनी काइंड ऑफ क्वेश्चन और क्यूरी प्लीज फील फ्री टू डिस्कस, अदरवाइज वी कंटिन्यू द सेशन। Now 16-5 topic have relaxation oscillator. The second major category of oscillator is the relaxation oscillator. Relaxation oscillators use an RC timing circuit and a device that changes states to generate a periodic waveform in this section. You will learn about several circuits that are used to produce non-sinusoidal waveforms. So, the further subtopic of the relaxation oscillator is the op-amp in integrator covered in chapter 13, the operational amplifier can be used as the basis of triangular wave oscillator. So, please read this paragraph. We take a short break of azan and then further continue today's session.
बता दिए आप। Okay, we further then continue today's session by the paragraph. If you have any kind of question, please ask. Sir, kindly sir, जरा इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल दे दें कि ये रैम, ये जो सॉरी रैम कह रहा हूँ, ओप एम्प लगा हुआ है, ओप एम्प के अंदर इन्होंने सप्लाई दी है पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों। पॉजिटिव नेगेटिव दोनों तो नहीं दी, जो नॉन इन्वर्टिंग है। माइनस माइनस वी प्लस वी की बात कर रहा हूँ। अच्छा जी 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 सही कह रहे हैं, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। ठीक ठीक है सर, तो इन्होंने यहाँ पर दी, तो इन्होंने एक जगह पे इन्होंने बताया था ये बात मेंशन करी है कि ड्यूल पोलैरिटी स्विच इनपुट इज यूज्ड। उसके बाद इन्होंने एक जगह पे और ये सर ये वाला पॉइंट भी क्लियर करिएगा, द नेगेटिव वोल्टेज इज अप्लाइड एंड द आउटपुट अ पॉजिटिव गोइंग रैम। जी तो सर काइंडली जरा इसको क्लियर कर दें, और सर इसकी साइकिल को क्लियर कर दिएगा, ये जो इन्होंने वेव्स बनाई है, ट्रायंगुलर वेव्स बनाई है। ओके ठीक है। ओके जी, तो कंटिन्यू करते हैं। इनका सवाल बिल्कुल वैलिड और बहुत बेहतरीन सवाल है, तो मैं कोशिश और ये एक्सपेक्ट करता हूँ बाकी लोग भी इस तरह इन चीज़ों में सोचें इस तरह, क्योंकि यही वो मेन चीज़ है जो सीखने के लिए आप लोग आते हैं या आपको सीखनी चाहिए और उसमें सवाल करना चाहिए। बहरहाल मैंने ये पढ़ा नहीं है तो मैं उसके अलावा भी बता सकता हूँ आपको। कंटिन्यू करते हैं, जब हम इसको स्विच टू पे कनेक्ट करते हैं, स्टार्ट ऐसे कर लेते हैं, तो कैपेसिटर चार्ज होना शुरू हो जाता है। ठीक है, तो कैपेसिटर जब चार्ज होता है तो वो अपने अंदर एनर्जी रिटेन करता है, स्टोर करता है। ठीक है, स्टोर करने के बाद जब आप स्विच टू से स्विच वन पे कनेक्ट करते हैं, तो इसका मतलब कैपेसिटर को नेगेटिव सप्लाई जाती है। ठीक है, और जब नेगेटिव सप्लाई जाती है तो उसका मतलब कैपेसिटर अपने आप को डिस्चार्ज करना शुरू होता है। तो कैपेसिटर डिस्चार्ज करता है अपने आप को हाई पीक से लोअर पीक की तरफ, तो पोजीशन टू पे सिलेक्ट करने के नतीजे में ये लोअर पीक यानी डिस्चार्ज होता हुआ जा रहा है। पोजीशन वन सिलेक्ट होती है तो कैपेसिटर दोबारा चार्ज होने की तरफ चला जाता है, और जब वो चार्ज करता है तो वो ग्रेजुअली अपने अंदर एनर्जी रिटेन करता है सूरत। सेकेंड पोजीशन पे दोबारा आता है तो वो उस तरह डिस्चार्ज होता है और चार्ज होता है, और ये चीज़ फुलफिल होती है कंटिन्यूसली। तो आप इस स्विच को हाई पीक लोअर पीक यानी स्विच वन स्विच टू की पोजीशन पर रखेंगे तो उसके नतीजे में ये वेव फॉर्म आपको बनती हुई नजर आएगी, जो कि ट्रायंगुलर वेव फॉर्म कहलाएगी। जी यहाँ तक कोई सवाल है तो पूछें। सर मैं ये कह रहा था कि अगर हम सिर्फ इस पूरे काम में हम बेसिकली कैपेसिटर को चार्ज और डिस्चार्ज कर दिखा रहे हैं। जी जी, हम ओपैम्प से कोई काम नहीं ले रहे। नहीं, ओपैम्प से ले रहे हैं। ओपैम्प के अंदर जो सर्किटरी होती है उसमें इनपुट इम्पीडेंस है, आउटपुट इम्पीडेंस है, वो सब भी अपना काम दे रही है, और ये कैपेसिटर सिर्फ एक एज अ फीडबैक के तौर पर काम कर रहे हैं। दूसरी बात यह है कि इनमें जो इम्पीडेंस मैचिंग है कैपेसिटर सॉरी ओपैम्प वो मेंटेन करता है आउटपुट वेव लाने के लिए। तो यहाँ पे ओपैम का काम एम्पलीफिकेशन का भी है, इसका एम्पलीट्यूड हाई करना, ठीक है, बढ़ाना, वो भी काम कर रहा है। दूसरा चार्जिंग डिस्चार्जिंग का जो फिनोमेना है वो ये चीज़ कर रही है बिल्कुल, लेकिन यहाँ पे आप जो देख रहे हैं वो सिर्फ चार्जिंग और डिस्चार्जिंग नहीं है, बल्कि इनमें इनकी इनपुट इम्पिडेंस और आउटपुट इम्पिडेंस भी है, इनमें इसकी एम्पलीफिकेशन भी शामिल है जो ओपैम के जरिए से हो रही है। तो ये दो तीन काम है जो ओपैम भी कर रहा है सर। और एक एक चीज और क्लियर कर दें कि जो टू पे पॉजिटिव सप्लाई दे रहे हैं वो तो हम बेसिकली ऑप एम्प के माइनस पे नेगेटिव पे लगाई हुई हमने जी।
तो वो पास कर रहा है ओपेम को, और ओपेम आगे से सप्लाई फिर पॉजिटिव दे रहा है या नेगेटिव दे रहा है? जी ओपैम्प यहाँ पे पॉजिटिव या नेगेटिव की बात तो अपनी जगह सही है, लेकिन अमूमन हम ओपैम्प के जिस मॉड को इस्तेमाल करते हैं, ओपैम्प दो पॉइंट पे काम करता है, एक इन्वर्टिंग एम्पलीफायर और एक नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर ऑफ ओपैम्प। तो ज़्यादातर जो हम एम्पलीफायर्स को इस्तेमाल करते हैं वो इन्वर्टिंग एम्पलीफायर या इन्वर्टिंग इनपुट्स को इस्तेमाल करते हैं, और इसकी डिटेल हमने पहले डिस्कस कर ली और उसकी एप्लीकेशन पहले डिस्कस कर ली हैं कि जो इन्वर्टिंग ओपैम्स होते जी हैं सर, उनको ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है ड्यू टू इट्स हाई क्लोज लूप गेन और एंड इट्स हायर वैल्यू ऑफ गेन ऑफ मैग्नीट्यूड। इवन इनपुट इम्पिडेंस आउटपुट इम्पिडेंस कंपैटिबिलिटी के लिए भी हम इसको इस्तेमाल करते हैं, और भी इसके अभी फायदे हैं जो मुझे याद नहीं आ रहे, लेकिन ये कॉमन मॉड ऑफ नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफिकेशन है इसलिए हम इसको इस्तेमाल कर रहे हैं। दूसरा सवाल आपका यह था कि पॉजिटिव स्विच ऑफ टू पे जब हम कनेक्ट कर रहे हैं तो वो डिस्चार्ज कर रहे हैं, उसकी वजह यह है क्योंकि जो उसकी नेचर है उसमें कैपेसिटर अपने आप को चार्ज किया होगा, जब ये स्विच आप टू पे रखेंगे तो ये वहां से डिस्चार्ज करना शुरू करेगा, तो ये वाइस वर्सा रिलेशन कंटिन्यू होगा और उसके नतीजे में हमें ट्रायंगुलर वेव बनती हुई नजर आएगी आउटपुट की सूरत में। अच्छा जी, फर्दर इसके अलावा मजीद अगर किसी का सवाल है बिलाल साहब के अलावा तो काइंडली आप भी पूछ सकते हैं, नहीं तो हम कंटिन्यू करते हैं सेशन को फर्दर। ओके, द प्रैक्टिकल ट्रायंगुलर वेव ऑस्किलेटर, वन प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन ऑफ a triangular wave oscillator utilizes an op-amp comparator with hysteresis to perform the switching function. Hysteresis का effect क्या कहलाता है? System अपने अंदर energy retain कर लेता है, ठीक है? Hysteresis का मतलब जैसे hysteresis का effect transformer और आपके electrical machines जो rotary motor होती हैं उनके अंदर भी hysteresis का effect होता है, इसमें core को saturation सेचुरेट करने के लिए स्टेरेसिस कर्व हम बढ़ते हैं जो पूरे मेरे ख्याल में लूप वाइज कंटिन्यू होता है। तो हिस्टेरेसिस का मतलब ये होता है कि सिस्टम अपने अंदर जो एनर्जी स्टोर किए हुए रखता है थोड़ी देर के लिए, और थोड़ी सी एनर्जी वो एग्जिस्टेंस एनर्जी सप्लाई दिए बगैर भी जो उसमें थोड़े से माइन्यूट लेवल की मौजूद रहती है उसको हिस्टेरेसिस कहते हैं। टू परफॉर्म दी स्विचिंग फंक्शन, यानी स्विचिंग फंक्शन परफॉर्म करने के लिए हिस्टेरेसिस का इफेक्ट होता है जो कि सेव रहता है ओपैम्प्स के अंदर। एज शोन 16-28 फिगर, द ऑपरेशन इज एज फॉलोज। टू बिगिन अज्यूम दैट द वोल्टेज आउटपुट वोल्टेज ऑफ द कंपैरेटर इज एट इट्स मैक्सिमम नेगेटिव लेवल। दिस आउटपुट इज कनेक्टेड टू द इन्वर्टिंग इनपुट ऑफ द इंटीग्रेटर थ्रू R1। You can see the scenario this way. This one is the comparator, जो कि compare करेगा states को आपस में, और as a feedback के तौर पे आपके signal of the integrator को supply provide करेगा। तो ये एक sophisticated level का loop circuit है जो कि triangular wave oscillation की सूरत में आपको output provide करेगा। So further ये एक लोअर ट्रिगरिंग पॉइंट के ऊपर काम करता है और अपर ट्रिगरिंग पॉइंट के ऊपर काम करता है, और उसके नतीजे में जो वेव फॉर्म होती है वो इस तरीके से बन रही होती है। अच्छा, जो हम कंपेयर स्टेट ये कर रहे हैं आपस में, वो कंपेयर स्टेट जो है वो आप पॉजिटिव वोल्टेज दे रहे हैं, सॉरी नेगेटिव वोल्टेज दे रहे हैं, फिर आप पॉजिटिव वोल्टेज दे रहे हैं, फिर आप पॉजिटिव से नेगेटिव वोल्टेज देंगे, तो इस तरीके से ये पीक हाई और लो हो रही होगी कंपेरेबल लेवल पे। उसके साथ साथ जो अपर ट्रिगरिंग पॉइंट और लोअर ट्रिगरिंग पॉइंट हुआ वो आपका, ये चीज़ तो हम अभी पढ़ चुके हैं सिनेरियो बेस्ड, ये स्विच से कंट्रोल हो रहा होगा। अब इसमें स्विच दिखाया नहीं गया, उसकी वजह ये क्योंकि वो हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। जी कोई सवाल है तो पूछ लें। नहीं सर, सवाल नहीं है, बल्कि एक चीज थी कि ये कंपैरेटर वाली, तो वो चीज समझ में आ गई कि वो लो पीक से हाई पीक पे जा रहा है, और दूसरा इंटीग्रेटर है यानी कि वो इंटीग्रेट कर रहा है सिग्नल को, दैट्स सिंपल है। जी जी, इंटीग्रेट का मतलब वो सम कर रहा है, मिला रहा है पूरी वेव को। इंटीग्रेशन का मतलब यही होता है कि उसको जमा करना, मिलाना, ज्वाइंट करना, तो वही काम इंटीग्रेटर इस सूरत में करके आपको वेव की सूरत में प्रोवाइड कर रहा है। और कैपेसिटर लगा हुआ है तो अगेन वही चीज फुलफिल दोबारा से हो गई है जो हमने यहाँ पढ़ी है। जी सर,
चार्ज कर रहा है फिर वो डिस्चार्ज भी कर रहा है। जी एग्जैक्टली एग्जैक्टली ओके जी। फर्दर यहाँ तक हमने ऑसिलेटर भी डिस्कस कर लिया है, शॉर्ट टूथ वोल्टेज कंट्रोल ऑसिलेटर हम इसके ऊपर टाइम इतना नहीं लगाएंगे क्योंकि मुझे 555 टाइमर के ऊपर भी जाना है। स्क्वायर वेव ऑसिलेटर भी होता है, स्क्वायर वेव ऑसिलेटर का मतलब ये होगा कि अपने आउटपुट के ऊपर स्क्वायर वेव को प्रोड्यूस करेगा इस तरह से, और ये कैपेसिटर की चार्जिंग डिस्चार्जिंग के नतीजे में ये आउटपुट प्रोड्यूस हो रहा होगा। नाउ मूविंग टूवर्ड्स आज का हमारा मेन टॉपिक है, इसे हमें डिस्कस करना है, 555 टाइमर एज एन ऑसिलेटर। 555 टाइमर एक आईसी का नाम है और इससे बहुत सारे मिनी प्रोजेक्ट्स भी, सेमेस्टर प्रोजेक्ट बनते हैं, ड्राइव होते हैं, और बहुत सारे छोटे छोटे वीडियो क्लिप्स भी मौजूद हैं जिनके जरिए हम मिनी प्रोजेक्ट बनाते हैं, वो 555 टाइमर ऑसिलेटर के तौर पर इस्तेमाल होता है। 555 टाइमर इज अ वर्सेटाइल इंटीग्रेटेड सर्किट विद मेनी एप्लीकेशंस। इन दिस सेक्शन यू विल सी हाउ द 555 इज कॉन्फिगर्ड एज एन स्टेबल और फ्री रनिंग मल्टी वाइब्रेटर which is essentially a square wave oscillator. The use of 555 timer is as a voltage control oscillator. Yani oscillations control hoti hain voltage ki variation ke natije mein, to is term ko VCO kaha jata hai, voltage control oscillator. Yani oscillation control hoti hain voltage ke zariye se. To ye cheez ab communication system mein padhai jati hai comsys ke andar, jisme phase lock loop hota hai, VCOs hote hain, मॉड्यूलेटर, डीमॉड्यूलेटर और फीडबैक्स लगे हुए होते हैं, तो उनमें ये बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। 555 टाइमर कंसिस्ट ऑफ बेसिकली अ टू कंपैरेटर्स, अ फ्लिप फ्लॉप। फ्लिप फ्लॉप लाइक एक फ्लिप करता है स्टेज और एक फ्लॉप करता है। फ्लिप और फ्लॉप का मतलब ये होता है एक एम्पलीट्यूड को हाई रखेगा एंड देन थोड़ी देर के बाद वो लो कर देगा, फिर हाई रखेगा फिर लो कर देगा। तो फ्लिप फ्लॉप एक मेमोरी एलिमेंट टाइप डिवाइस है जो एक वक्त में एक स्टेज को सेव या स्टोर कर सकती है, उसे फ्लिप फ्लॉप डिवाइस कहा था। अ डिस्चार्ज ट्रांजिस्टर एंड अ रेजिस्टिव वोल्टेज डिवाइडर एज शोन इन फिगर 16-38, द फ्लिप फ्लॉप बाय स्टेबल मल्टी वाइब्रेटर। अच्छा, मल्टी वाइब्रेटर्स की टाइप्स होती हैं, मल्टी वाइब्रेटर सर्किट्स होते हैं जो 555 टाइमर की आईसी के जरिए बनाए जाते हैं, तो वो तीन तरह के होते हैं, एक होता है मोनोस्टेबल, एक होता है बाईस्टेबल और एक होता है एस्टेबल। तो ये तीनों अपनी अपनी कैटेगरी के मुताबिक इस्तेमाल किए जाते हैं और अपने अपने रिक्वायरमेंट के मुताबिक इस्तेमाल करते हैं। अभी इन तीनों का वो मुझे याद नहीं है, लेकिन मोनोस्टेबल का मतलब ये होता है कि एक वक्त में एक स्टेज को फ्लिप कर सकता है या सेव कर सकता है। बाईस्टेबल का मतलब ये होता है कि एक वक्त में ऑन और मतलब कम्प्लीटली ऑन रखेगा या कम्प्लीटली ऑफ रखेगा। बाईस्टेबल का मतलब दो जो स्टेट्स हैं उनको एक साथ डील कर सकता है, उसे बाईस्टेबल मल्टी वाइब्रेटर कहते हैं। अच्छा, एक होता है एस्टेबल। एस्टेबल का मतलब ये होता है ये अपनी स्टेट को कंटिन्यूसली तब्दील करता है, 1010 1010 जो फ्लिप फ्लॉप भी काम करता है। इसको और आसानी से समझाता हूँ 1010 को मैं, ये देखें 1010 1010 ये वही चीज है, इसे कहते हैं एस टेबल। इसको भी देख लें, देखें 1010, जहाँ सिग्नल है वह 1 और जहाँ नहीं है वो 0। तो इसका मतलब इस स्टेट को, स्टेज को हम कहते हैं एस टेबल मल्टी वाइब्रेटर कॉन्सेप्ट। होपफुली ये तीनों कॉन्सेप्ट आपको समझ आ गए होंगे थोड़े थोड़े, विच आई एक्सप्लेन यू गाइस। ओके, so the flip flop bistable multi vibrator is a digital device that may be unfamiliar to you. aapko shayad iska pata nahi hoga lekin maine bata diya hai abhi. at this point unless you already have taken a digital fundamental course dld mein mohan padhaya jata hai, briefly it is a two state device whose output can be at either a high voltage level, matlab high level pe hoga, that is set as, एंड लो वोल्टेज लेवल दैट इज कॉल्ड रीसेट आर। इसीलिए इससे ड्राइव हुआ है आर एस फ्लिप फ्लॉप सेट रीसेट। द स्टेट ऑफ आउटपुट कैन बी चेंज विद प्रॉपर इनपुट सिग्नल्स। द रेजिस्टिव वोल्टेज डिवाइडर इज यूज टू सेट द वोल्टेज कंपैरेटर लेवल्स। ऑल थ्री रेजिस्टर्स आर ऑफ इक्वल वैल्यू।
therefore the upper comparator has a reference of 2/3 VCC and the lower comparator has a reference of 1/3 VCC. The comparator's outputs control the state of flip-flop. When the trigger voltage goes below 1.3 VCC, the flip-flop sets the output jumps to the high level. The threshold input is normally connected to an external RC timing circuit. When the external capacitor voltage exceeds 2/3 VCC, the upper comparator resets the flip-flop, which in turn switches the output back to its low level. जब इसको समझाने के लिए और आसान कर देते हैं, हम डायरेक्ट सर्किट पे आते हैं। अब भाई स्टोरी ये है कि ये एक 555 टाइमर की आईसी का इंटरनल स्ट्रक्चर है, जिसमें हमारे दो कंपैरेटर लगे हुए होते हैं। There are two comparator available in 555 टाइमर आईसी, that is the upper comparator UP and UC and LC, that is the lower comparator. अब इसमें होता यह है कि आपको जो आउटपुट इससे चाहिए होता है ना, वो ये होता है, ये चाहिए होता है आपको 1 0 1 0 1 0, ये 1 0 1 0 मिल रहा होता है। तो ये आउटपुट आपको जो मिल रहा होता है, उसकी एक बेसिक नेसेसिटी ये है कि आप यहाँ पे कैपेसिटर लगाते हैं और कैपेसिटर की चार्जिंग डिस्चार्जिंग के नतीजे में थ्रेशोल्ड और ट्रिगरिंग कंपैरेटर आपस में अपनी स्टेट्स को प्रोवाइड करते हैं आरएस फ्लिप-फ्लॉप को, और इनके नतीजे में आउटपुट प्रोड्यूस होता है। अब ये जो पीक्स होती हैं हायर एम्पलीट्यूड और लोअर एम्पलीट्यूड की, सिग्नल के तौर पे जब आरएस के स्टेट्स के ऊपर पहुंच रही होती हैं, तो आरएस का जो ट्रुथ टेबल कह लें या जो आउटपुट कह लें, वो 1010 में बनता है। तो जो स्टेट क्यू के ऊपर यहाँ पे अपेयर हो रहा होता है, वो फीडबैक के तौर पे यहाँ भी आता है, जो कि बीजेटी एम्पलीफायर होता है और यहाँ पे अपेयर होता है। लेकिन हमारा ज्यादा कंसर्न जो है वो स्टेट ऑफ 1010 यानी स्क्वायर वेव के ऊपर है, जो 555 टाइमर आईसी के आउटपुट में प्रोड्यूस हो रही होती है। यहाँ तक कोई डिफिकल्टी अगर आपके जहन में है तो काइंडली पूछ लीजिए। नहीं तो हम इसके जो पिन कॉन्फ़िगरेशन आपसे बात करते हैं। फर्दर इसकी पिन कॉन्फ़िगरेशन स्टार्ट होती है ग्राउंड की पिन से, जो कि 1। उसके बाद पिन नंबर 2 जो है वो ट्रिगरिंग की पिन होती है, जो यहाँ कनेक्ट होती है। अच्छा, इसमें मेरे ख्याल में ये सवाल तो नहीं है ना कि 1 के बाद यहाँ 2 क्यों नहीं आई, फिर यहाँ पे 3, चलो 3 तो आ गई, फिर यहाँ 4 क्यों नहीं आई, ये 5 6 7 8 ऐसे क्यों नहीं बन रही। आई थिंक ये सवाल है किसी का, और अगर नहीं है तो आप बता दें ऐसा क्यों नहीं है भाई, ये एक सीक्वेंस में क्यों नहीं है, आगे पीछे क्यों है। सर ये बेसिकली ये जो 555 टाइमर है जी, सर इसकी 8 पिंस होती हैं और 4 राइट हैंड साइड पे होती है और 4 लेफ्ट हैंड साइड पे होती है। सही है, ठीक है सर। और सर ये जब इसका अंदर, अगर अंदर का इंस्ट्रक्शन वो देखें, कंस्ट्रक्शन देखें, तो बेसिकली यहाँ पे तो इन्होंने और ज्यादा वाजे कर रहा हुआ है, लेकिन सर जो मेरा अपना माइंड जो ये वो ये कहता है कि जो फर्स्ट जो आपकी वो है पेंस है ग्राउंड की, वो उससे जो दूसरी वाली पेन है वो बाय वो कर रही होती है, उसको पास करा रही होती है अदर उसकी चीजों को, लोड को बेसिकली। अगर आपने ग्राउंड करना है तो वो ऑफ कर दिया आपने, और आप ऑफ करना चाह रहे हैं तो वो आप ऑफ करेंगे तो वो वहां से करंट फ्लो होना बंद हो जाएगा। पिंस इसकी जो होती है वो इस तरीके से वो करी होती है, इंस्ट्रक्शन करी हुई होती है उन्होंने। सही, आपकी बात काफी हद तक तो सही है, लेकिन सवाल मेरा सिर्फ ये था कि 1 के बाद 2 और फिर 3 आया, तो बीच में 2 क्यों नहीं आया, ये सवाल था बस। 2 3 4 5 सीक्वेंस में क्यों नहीं है?
वो सर सीक्वेंस है तो इसलिए नहीं है ना, क्योंकि सर इनका जो अंदर का जो स्ट्रक्चर वो बना हुआ जो है इन्होंने अंदर डायग्राम जो बनाई है वो बेसिकली अगर टू यहाँ पे लगाते तो इनको ये ओपेम को उठा के इधर लाना पड़ता, सही है। ठीक है, तो डायग्राम पूरी इधर उधर हो जाती ठीक है, और ये कॉम्प्लिकेटेड हो जाती बल्कि। अब बिल्कुल, अब हम इसके मजीद डिटेल में बात करते हैं इसकी। आप ये बात बिल्कुल सही पॉइंट कह रहे हैं, मजीद इसमें बातें ये भी हैं कि अगर हम इसको सीक्वेंस में करने की कोशिश करें तो जैसे आपने बताया बिल्कुल सही है कि वो आगे ब्लॉक की डायग्राम ये सिमेट्री आगे पीछे होगी। दूसरी बात यह है कि जो वायर्स आगे सबस्ट्रेट से निकल के आगे आ रही हैं इनको अगर हम सीक्वेंस में करेंगे तो आपकी वायर बहुत सारी इस्तेमाल में लग जाएंगी जिससे कॉस्ट बढ़ जाएगी, और ये ICUs जो बनती हैं वो मिलियन ट्रिलियंस में बनती हैं, तो इनकी ज़रा सी एक वायर कॉस्ट बढ़ने के नतीजे में अगर वो 1 रुपया भी या सॉरी 0.25 रुपीज़ भी आ रही है ना तो ओवरऑल वो कॉस्ट लाखों तक पहुँच जाएगी मज़ीद बढ़ के। तो एक तो ये रीज़न भी है, दूसरा रीज़न आपने बताया वो भी वैलिड है उसका। फर्दर हम ये बात कर रहे थे पिन कम्युनिकेशन के मुताबिक कि पिन नंबर 1 जो है वो ग्राउंड की है, 2 जो है वो ट्रिगरिंग की है एज अ ट्रिगर फॉर लोअर कंपैरेटर, एंड जो तीसरी पिन है वो आपकी आउटपुट की पिन है, चौथी पिन जो है आपकी वो रीसेट करने की है जो कि RS फ्लिप फ्लॉप की रीसेट पिन को इस्तेमाल करने के लिए होती है, सेट रीसेट के इनेबल करने के लिए या उसे मजीद RS के स्टेट को रीसेट करने के लिए होती है, यानी आपका ओवरऑल स्टेट जो है वो रीसेट हो जाएगा, रिफ्रेश हो जाएगा। फिफ्थ पिन जो है वो कंट्रोल वोल्टेज की है, यहाँ से आप इसके वोल्टेज कंट्रोल कर सकते हैं जो अपर कंपैरेटर है। सिक्स्थ पिन जो है वो इसकी कनेक्ट नहीं है, सॉरी सिक्स्थ पिन जो है ये थ्रेशोल्ड की लगी हुई है यहाँ पे, थ्रेशोल्ड वोल्टेज यहाँ से कंट्रोल की जाते हैं जिस तरीके से आपके ट्रिगरिंग वोल्टेज है, फर्क यह है कि वो इन्वर्टिंग और ये नॉन इन्वर्टिंग है। सेवन पिन जो है वो डिस्चार्जिंग की पिन है, अगर यहाँ पे आप सप्लाई प्रोवाइड कर देंगे तो सप्लाई प्रोवाइड करने के नतीजे में ये ट्रांजिस्टर कैपेसिटर को डिस्चार्ज करना शुरू कर देगा, तो ये इस तरीके से डिस्चार्ज पाथ प्रोवाइड करने के लिए आप पिन नंबर 7 यहाँ पे कनेक्ट करते हैं, तो 4 डिस्चार्ज आप यहाँ से प्रोवाइड कर सकते हैं। अच्छा, 8 पिन जो है वो यहाँ पे मौजूद नहीं है क्योंकि अभी उसको सर्किटरी वाइज कनेक्ट करने का रीज़न प्रोविजन मौजूद नहीं है, तो हम इसको डिस्कस फिलहाल नहीं करेंगे। जी कोई सर है कि 8 पिन VCC जो आप इस पूरे सर्किटरी को चलाने के लिए कनेक्ट करेंगे वो VCC है जो कि 5 वोल्ट होते हैं, वो यहाँ से पिन नंबर 8 पर प्रोवाइड करेंगे और उससे VCC आपके इस पूरे के पूरे सर्किट को मिल जाएगा 555 टाइमर के IC को। अच्छा, फर्दर जो है वो आपका एस टेबल ऑपरेशन है, एस टेबल ऑपरेशन के हवाले से मैंने बात बताई थी आपको, 555 टाइमर कनेक्टेड टू ऑपरेट इन अ स्टेबल मोड एज प्री रनिंग रिलैक्सेशन ऑसिलेटर एज स्टेबल मल्टी वाइब्रेटर एज शोन इन बिलो मेंशन फिगर, नोटिस दैट द थ्रेशोल्ड इनपुट इसको थ्रेश कहा जा रहा है शॉर्ट फॉर्म में, यहाँ पे पिन नंबर 6 पे कनेक्ट है, इज नाउ कनेक्टेड टू द ट्रिगर इनपुट TRIG ट्रिगर सिग्नल एट पिन नंबर 2, दिस इज शॉर्ट द थ्रेशोल्ड। The external component R1 and R2 and excitation capacitance, which is the cause of creating oscillation from the output of pin number 3, form the timing circuit that sets the frequency of oscillation, the 0.01 microfarad capacitor. This one capacitor connected to the control CONT pin, which is pin number 5. Input is strictly for decoupling and has no effect on the operation. So, S-stable mod, yani, isse jo output per